खर्च करो, 2 रुपए खर्च करने पे आपको 100 रुपए का फायदा होगा डेफिनेटली। जितना आप देते हो उसे 4 गुना पशु आपको वापिस देगा। अपने को जो पशु आप खिला रहे हो उसको संतुलित आहार खिलाए, सभी की मात्रा देख, कैल्शियम, मिनरल्स, प्रोटीन, फाइबर और दाना पानी है वो ज्यादा मात्रा में ना खिलाए, प्रॉपर मात्रा में खिलाए। 1 किलो बॉडी मेंटेन के लिए, और जितना जानवर दूध दे रहा है उसका आधा दाना आप खिला सकते हो। ज्यादा खिलाओगे तो जानवर तो भी दिक्कत करेगा। मेरे पीछे आप जो देख रहे हो, ये बहुत से पशुपालक भाई इससे देख के डर जाते हैं मेरे जानवर को बीमारी हो गई है। ये बीमारी नहीं हुई है, ये मिनरल्स की कमी के कारण ऐसा हो रहा है। जिसे बहुत से पशु क्या